तो हाय गाइस, आज हम लोग एक नई अनबॉक्सिंग लेके आ गए हैं जो है रनमस के एक 7.1 हेडफोन की। ये बहुत ही अच्छा गेमिंग हेडफोन है और ये मैंने पर्सनली अपने लिए मंगवाया है। तो चलिए अब इसकी शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। फिर आपको ये डिब्बे में पीछे की तरफ से ये निकालना है। तो यहाँ पर एक छेद टाइप का होगा, उससे यूँ करके हल्के से उठाना है। फिर ये आता है, ये देखिए पन्नी में आ गया है हमारा मेन आइटम। तो चलिए गाइस निकालते हैं हमारा हेडफोन। तो ये देखिए गाइस, ये है हमारा आइटम। बहुत प्यारा लग रहा है गाइस देखने में। ये इसका माइक्रोफोन है जो एडजस्टेबल है और इसमें तो ये